एक दफा का जिक्र है। एक छोटी सी सफेद रंग की खूबसूरत बिल्ली होती है जो अपने दो बच्चों के साथ जंगल में घूम फिर रही होती है। वो लोग बहुत भूखे होते हैं। बिल्ली जाती है और एक मुर्गी को देखती है। वो मुर्गी का शिकार करती है और पकड़ कर उसे ले आती है। मुर्गी को पकड़ कर बिल्ली वापस अपने साइकिल पर अपने घर आती है। मुर्गी का गोश्त काटती है और काटने के बाद वो मुर्गी के गोश्त को पकाती है। गोश्त को पकाने के बाद मुर्गी उसे अपने बच्चों के लिए टेबल पर सजाती है। सजाने के बाद वो अपने बच्चों को बुलाती है और वो तीनों खुशी खुशी खाना खाते हैं। खाने खाने के बाद मुर्गी और उसका बच्चा बिस्तर में सो जाते हैं।